अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द सीक्रेट रेसिपीज़। मेरा नाम तहरीम है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही क्विक और इजी रेसिपी जिसका नाम है चिकन मलाई बोटी। सो कीप वॉचिंग। इससे पहले कि हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करें, आप हमारे चैनल द सीक्रेट रेसिपीज़ TSR को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम जो भी वीडियोज़ बनाएं वो सबसे पहले आपको मिल सकें। पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। हमें चाहिए होगी चिकन हाफ kg बोनलेस। इसके अंदर हम शामिल करेंगे नमक 1 टीस्पून, कबाब चीनी हम इसके अंदर डालेंगे 1 टीस्पून, ये बहुत आसानी से मिल जाती है और काली मिर्च जैसी होती है। हरी मिर्ची हम इसके अंदर शामिल करेंगे 5 से 6 अदद जो कि हमने क्रश कर ली है। अदरक का पेस्ट हम इसके अंदर डालेंगे 1 टेबल स्पून और लहसुन का पेस्ट हम इसके अंदर शामिल करेंगे 1 टेबल स्पून। दही हम इसके अंदर शामिल करेंगे 250 ग्राम जिसको हमने पहले फेंट लिया है। और दही शामिल करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको ढककर 2 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद हम बनाएंगे इसकी ग्रेवी। ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा ऑयल जो कि मैंने लिया है 3/4 कप। ऑयल को हम गरम कर लेंगे। उसके अंदर हम शामिल करेंगे चिकन जो हमने मैरिनेट करी है। शामिल करने के बाद हम थोड़ा सा इसको चला लेंगे। इसके बाद हम इसको उबाल आने तक पकाएंगे। ये देखिए थोड़ा उबाल आ गया है इसके अंदर। हम इसकी आंच जो है बिल्कुल हल्की कर देंगे। हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे अगर ज़रूरत हो। उसके बाद हम इसको ढक कर पका लेंगे 20 मिनट तक। और मैंने 20 मिनट पका लिया है। अब आप देख सकते हैं कि चिकन जो है वो सही से गल गई है। अब इसके अंदर शामिल करेंगे हम क्रीम जो कि मैंने ली है 200 ml। क्रीम शामिल करने के बाद हम इसको सही से मिक्स कर लेंगे। क्रीम शामिल करने के बाद हम इसको थोड़ा सा पका लेंगे। अब आपकी मर्जी है कि आपको ग्रेवी वाली पसंद है या फिर आपको थोड़ी सी ड्राई वाली पसंद है। हम लोगों को ग्रेवी वाली पसंद है तो मैं थोड़ा सा इसमें ग्रेवी छोड़ दूंगी। उसके बाद मैं इसको कोयले की स्टीम दूंगी। मैंने कोयला आप देख सकते हैं कि मैंने इसको चूल्हे पे रख दिया है और जब तक ये रेड नहीं हो जाता तब तक हम इसको पका लेंगे। कोयला जो है वो अब रेड हो गया है। अब हम इस पर कोयले की धुनी देंगे। तो सबसे पहले लेंगे हम फॉयल को हम रखेंगे इसके ऊपर और इसके ऊपर जो कोयला है वो हम इसके ऊपर रख देंगे। थोड़ा सा हम इसके ऊपर ऑयल जो है वो ड्रॉप करेंगे, फ्यू ड्रॉप्स। ये आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ। देखिए जो स्टीम बन गई है हम इसको ढक देंगे और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अब आप इसको सर्व करें और मुझे दुआ में ज़रूर याद रखें। बहुत